अस्सलामुअलैकुम। आज हम बनाएंगे बहुत आसान तरीके से होममेड क्रैकल्स। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ मैंने डार्क चॉकलेट 100 ग्राम ले लिया है और मिल्क कंपाउंड 100 ग्राम ले लिया है। यह गर्मी की वजह से थोड़ा मेल्ट हो जाता है बाहर रखने की वजह से। इसको मैंने 40 सेकंड के लिए माइक्रोवेव किया है। आप चाहें तो डबल बॉयलर से भी कर सकते हैं। गर्मियों में ये बहुत जल्द मेल्ट हो जाता है, ज़्यादा इसको मेल्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। जब आप इसको गर्म कर ले तो यूँ ही थोड़ी देर के लिए छोड़ दें ताकि वो जो उसकी खुद की गर्मी से अच्छे से मेल्ट हो सके। और ये मेरे पास पफ है, मैंने 4 से 5 चम्मच राइस पफ होते हैं वो डाल दिया है। आप चाहे तो अगर आपके पास ये अवेलेबल नहीं है तो जो मुरमुरा होता है उसको आप बारीक बारीक टुकड़े करके भी यूज़ कर सकते हैं। सेम टेस्ट होता है और शायद दोनों भी एक ही तरह से बनते हैं। और इसको हल्के हल्के हाथों से इसको मिक्स कर लेंगे। और मेरे पास ये मिठाई का एक बॉक्स था, मैंने इसमें डाल दिया है। आप चाहे तो स्टील की प्लेट भी यूज़ कर सकते हैं या मिठाई का जो डिब्बा होता है वो भी यूज़ कर सकते हैं। और इसको अच्छे से हम सेट कर लेंगे और इसको फ्रीज़ में रख देंगे 10 मिनट के लिए। और देखिए बस ये सेट हो चुका है और इसको हल्के हाथों से निकाल लेंगे हम। ये देखिए कितनी अच्छी हमारी क्रैकल्स बन के रेडी हुई है। एक नाइफ को हम गरम कर लेंगे ताकि हमारे पीसेस अच्छे से कट हो जाए। गरम करने से ये आसानी से कट जाता है। और बस ये रेडी हैं, हमारी टेस्टी क्रैकल बन के रेडी हैं। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिए। अल्लाह हाफिज़।